तो अपना बटुआ लेकर के बैठे हुए हैं जी, गाजूवाका में आए हुए हैं बजाज इलेक्ट्रॉनिक्स में। और यहाँ पर आकर के जो है हम लोगों को लेना था घर के लिए कुछ इलेक्ट्रिक का सामान सब। जैसे कि सबसे पहले जरूरी था एसी, क्योंकि यहाँ पर गर्मी रहता है जी अच्छा खासा। और मौसम ठीक है, बिल्कुल गर्मी बहुत ज्यादा है। क्रियास के लिए स्पेशली ले रहे हैं हम लोग को, एसी का जरूरत नहीं है, लेकिन स्पेशली क्रियास के लिए लिया जा रहा है। और इसके अलावा जी और एक फ्रिज ले रहे हैं। तो ये दो बेसिक रिक्वायरमेंट है, इतना ही लेना है। और बाकी कौन सा लिया है क्या लिया है अभी कुछ देर में आपको मालूम चलेगा, हम लोग जब घर जाएंगे। तो लेकिन इंस्टॉलेशन जो है अभी शायद नहीं होगा, इंस्टॉलेशन मंडे को होगा, क्योंकि आज हो गया सैटरडे, कल है संडे और परसों रहेगा मंडे, तो उस दिन में हो जाएगा। बस बिलिंग का इंतजार कर रहे हैं, बिल आएगा, कार्ड स्वाइप करेंगे, चलेंगे।